ने जो है ना वो एग का जो शेल है वो क्रैक कर लिया। तो आप जो है लाइव देख रहे हैं तो दोस्तों इसको भी हमने इसके साथ रख दिया। ये चीज़ हमने रख दिया है। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, दिस इज़ योर होस्ट गुलाम मुस्तफा। मैं आप सब लोगों को अपने चैनल रिंग पैकेज में खुशामदीद कहता हूँ। तो दोस्तों आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिएगा और बेल के आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। जो ही मैं न्यू वीडियोस अपलोड किया करूँगा आपको इंशाल्लाह नोटिफिकेशन मिल जाए करेगा। क्योंकि मेरी वीडियोस जो हैं वो सीरीज़ पे बनती हैं। क्योंकि उनके जो है ना हर वीडियो एक दूसरे से लिंक होती है। तो काइंडली मेरे नोटिफिकेशन बेल के आइकन को लाजमी प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। आज की दोस्तों वीडियो जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। दोस्तों आज मैं आपको एग के अंदर से चिक हैच होता हुआ दिखाऊंगा। तो चलें, मैंने अभी देखा है उसने बहुत ज़्यादा पीपिंग की हुई है। तो चलें मैं आप लोगों को दिखाता हूँ शेड में चल के और बॉक्स में चल के दिखाता हूँ। बॉक्स में वो एग है और लास्ट है कि जो याद है जो पेयर जिस पेयर ने 2 चिक हैच किए हुए हैं और एक चिक मज़ीद हैच होने वाला है। तो मैं आपको उसको दिखाऊंगा कि वो जो आज मैं कोशिश करता हूँ कि एग से चिक को हैच कर लेता हूँ ताकि आप लोगों को भी नज़र आए एक एग से जो है ना हैच होता है बच्चे। तो चलें दोस्तों शेड में चलते हैं और अपने उस चिक को हैच करवा। तो चलें इस वीडियो के बाद मैं इंशाल्लाह आप लोगों के लिए टाइम लैप्स भी बनाऊँगा जिसमें मैं चिक 1 डे से लेकर इंशाल्लाह वो वीडियो 2 महीने के बाद आएगी। लेकिन यह है कि उसमें टाइम लैप्स होंगे और तकरीबन वो 2 महीने की वीडियो बनेगी। 2 महीने की छोटे छोटे क्लिप्स करके मैं उसमें बनाऊंगा। उसमें डे 1 से लेकर मैं जो है 2 महीने तक के चिक के टाइम लैप्स बनाऊंगा और इंशाल्लाह वो आप लोगों से शेयर करूंगा और वो बहुत अच्छी वीडियो होगी। चलाएं दोस्तों, सबसे पहले एग के अंदर से चिक को निकालते हैं, उसके बाद आगे बात करते हैं। तो चलें चलते हैं अपने शेड में। दोस्तों कूलर जो है वो चल रहा है। चलें ह्यूमिडिटी भी आपको दिखा देते हैं। ये देखिए ह्यूमिडिटी भी चेक कर रहे हैं और साथ जो है ना टेम्परेचर भी बहुत फिट है। तो चलें दोस्तों उसको हम चेक कर लेते हैं एग को। ओ माशाल्लाह माशाल्लाह, देखिए मैं अभी गया था तो अभी जो है वो ये एग जो है ना वो बिल्कुल ओ माशाल्लाह देखिए उसने तोड़ लिया है उसने माशाल्लाह। तो इसको मैं उठा देता हूँ। ये देखें दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह। तो दोस्तों इसने जो है ना वो एग का जो शेल है वो क्रैक कर लिया। तो आप जो है लाइव देख रहे हैं बच्चे ने जो है वो अपना शेल को क्रैक कर लिया है। खुद ही क्रैक किया, मैंने नहीं किया। मैं चाह रहा था कि मैं आप लोगों के सामने कराऊं लेकिन जो है ना वो कर रहा था। तो माशाल्लाह माशाल्लाह चेक करें, ये बाहर आ चुका है और बिल्कुल एग्जैक्टली ये देखिए आप कोशिश करें। ऐसे जो चिक कहता है वो प्रॉपर पूरा बन के बाहर आता है। जब प्रॉपर चिक रेडी हो जाता है उसके बाद वो एग्स शेल ऐसे तोड़ता है और बाहर आ जाता है। ये देखिए माशाल्लाह अभी भी वो चिपका हुआ है और बिल्कुल वो माशाल्लाह कैसे वो आपके सामने है माशाल्लाह। अभी मैं असल में अकेला हूँ तो मैं बना नहीं पा रहा। तो ये देखिए माशाल्लाह दोस्तों। चलें दोस्तों मैं इसको पहले साफ़ कर लेता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ मैं आगे का। आगे का क्या ये देखें दोस्तों ये देखें ये होगा, ये साथ आ रहा है। तो मैं इसको अंदर ही फिलफोर रख देता हूँ तो ताकि ये जो है ना फीमेल इसको साफ़ कर ले। ये देखें ये बिल्कुल माशाल्लाह ये खुद निकला है। इसको मैं अंदर रख देता हूँ।
और दोस्तों मेरा ये दिल कर रहा है कि इस वाले चिक को मैं उठा के नीचे रख दूँ। तो इस वाले चिक को ऐसे करते हैं, ये माशाल्लाह ठीक है, ये चिक भी बहुत बेहतर है। इसको मैं आप कोशिश करूँगा, क्योंकि अब ये जो नया चिक आया है ना, तो इसको जो है ना वो फ़ीमेल एडजस्ट कर ले, तो उसके बाद मैं कोशिश करूँगा कि वो देखें आप साइज़ में दोनों सही हो गए हैं। अभी जो न्यू बॉर्न बेबी है वो जो है ना बहुत छोटा है, तो मैं नहीं चाहता कि बड़ा चिक उसके साथ आए, ठीक है। तो अब इस चिक को मैं कोशिश करूँगा जो है ना नीचे वाले जो है ना उसमें शिफ्ट कर दिया जाए। तो दोस्तों चलाएं इसको, जो है ना वो नीचे वाले जो है ना बॉक्स में शिफ्ट कर देते हैं इसमें। तो दोस्तों ये वाला जो चिक है ये आपको अभी जब इसका पूरा 1 दिन होगा ना, फिर मैं इसका वीडियो बना लूँगा। क्योंकि जो ये 1 दिन पूरा होगा मैं इसकी वीडियो बना लूँगा इंशाल्लाह। अभी तो ये जस्ट न्यू बॉर्न बेबी है, तो यूँ ही ये अपना 1 डे का होगा तो मैं इसकी फिर वीडियो बनाऊँगा, और जो है ना 2 मंथ्स तक मैं इसकी वीडियो बना के, तो मैं टाइम लैप्स जो है वो मैं बनाता रहूँगा 2 मंथ्स तक। तो फिर आपके साथ वो वीडियो भी शेयर करूँगा। तो चलाएं दोस्तों उस जो बड़ा चिक है उसको फिर जो है वो नीचे रखते हैं। इस वाले चिक को जो है हम नीचे रख देते हैं। तो दोस्तों इसको भी हमने इसके साथ रख दिया, ये चिक हमने रख दिया। तो इस तरह अब नीचे 4 चिक हो गए, ऊपर हमारे पास 2 चिक हो गए। तो इसको भी हम जो है 3 घंटे तक दोबारा चेक करेंगे। तो ऊपर जो हैं वो हमारे पास 2 चिक्स हो गए, ठीक है। अब ये दोनों बहुत छोटे हैं तो इनका कोई इशू नहीं होगा। ये जो ही स्टेबल होगा तो फिर मैं इसके टाइम लैप्स के लिए इसके लिए भी जो है ना वो मैं वीडियो जो है ना वो मैं बना लूँगा टाइम लैप्स के लिए। तो अभी ये काफ़ी छोटा है, ये जब फ्रेश हो जाएगा इसके साथ वो जो थोड़ी ग्लाजर लगी हुई है वो भी सेट हो जाएगी, उतर जाएगी। तो फिर इसको मैं उठा के और प्रॉपर तरीके से इसकी मैं टाइम लैप्स के लिए वीडियो बनाना स्टार्ट करूँगा। तो दोस्तों देखा आप लोगों ने, आपके सामने आज जो है ना वो चिक हैच हुआ है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको मेरी आज की वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर आप पसंद आई आपको मेरी वीडियो तो काइंडली लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब लाजमी कर दीजिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। अस्सलाम वालेकुम।